हाय गाइस, इस समय अंकलेश्वर से 8 किलोमीटर डिस्टेंस पे आए हैं हम सब भगवान का दर्शन करने के लिए। हम वहाँ का कुछ आपको नज़ारा दिखा रहे हैं जो बिल्कुल नेचर से एकदम भरपूर है, और यहाँ पे हमें ऐसा लगता है कि बहुत सुकून मिलता है। जो एक प्राकृतिक सौंदर्य है यहाँ पे देखने को मिलता है, और यहाँ का वातावरण बहुत ही शांत और बहुत ही सुकून देने वाला है, जो हम आपको दिखा रहे हैं।